हेलो फ्रेंड्स, वेलकम इन माय लेक्चर सीरीज। आई एम मिस्टर प्रदीप काछिया, हेड डिपार्टमेंट ऑफ बायोलॉजी, डॉक्टर सुभाष साइंस कॉलेज जूनागढ़, एफिलिएटेड विद भक्त कवि नरसिंह मेहता यूनिवर्सिटी जूनागढ़। एंड वी टीच एज द FYBSC सिलेबस। बिफोर वी टीच सम बेसिक्स ऑफ सिलेबस वी कैन डिस्कस। नंबर यूनिट नंबर 5 इज नेम इज द वाइल्ड लाइफ एंड इंस्ट्रूमेंटल बायोलॉजी। एंड टूडे वी डिस्कस अबाउट द वाइल्ड लाइफ बायोलॉजी। सो लेट्स वी स्टार्ट द सम बेसिक्स और सम टॉपिक्स ऑफ द सिलेबस और सम सब टॉपिक्स ऑफ द सिलेबस। यूनिट नंबर 5.1 इज इंट्रोडक्शन एंड इम्पोर्टेंस ऑफ वाइल्ड लाइफ। यूनिट नंबर 5.2 इज डिफरेंस बिटवीन नेशनल पार्क एंड सेंचुरी। इन यूनिट नंबर 5.2, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन सेंचुरी एंड वाइल्ड लाइफ, वी कैन डिस्कस। यूनिट नंबर 5.3 इज द वाइल्ड लाइफ इन गुजरात। इन वाइल्ड लाइफ इन गुजरात, टू नेशनल पार्क एंड फोर सेंचुरी वी कैन स्टडी। नंबर 1 नेशनल पार्क इज द गिर फॉरेस्ट नेशनल पार्क एंड नंबर 2 इज द मरीन नेशनल पार्क गल्फ ऑफ कच्छ। एंड सेंचुरी कच्छ डेजर्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, बरड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, नल सरोवर बर्ड सेंचुरी एंड खिजड़िया बर्ड सेंचुरी वी स्टडीड फोर। एंड यूनिट नंबर 5.4 इज द इंस्ट्रूमेंटल बायोलॉजी। वी कैन स्टडी द फोर इंस्ट्रूमेंट, लाइट माइक्रोस्कोप, थर्मोमीटर, pH मीटर एंड सेंट्रीफ्यूज। ओके, सो लेट्स वी स्टार्ट द डिस्कस इन द वाइल्ड लाइफ बायोलॉजी। सो वाइल्ड लाइफ बायोलॉजी इज द स्टडी ऑफ द wild animal or plant. Okay, so before we going to deep discussion, we first seen the some one videos. Okay, this video is the Gir National Park for the Gir National Park and is created by the Gir Forest National Park. Okay, is the copyright by the Gir National Park or Gir Forest National Park. So let's start with the seeing the video. Okay. ભારતના પશ્ચિમ વિસ્તારમાં જુલાઈ મહિનાની શરૂઆત થઈ રહી છે. ગુજરાત રાજ્ય પર વરસાદી વાદળો ઘેરાઈ રહ્યા છે. समग्र गीर विस्तार पर वादड़ों छवाई रहा छे। सवार थी ज वरसाद वरसी रहयो छे अने गीर मां झरणाओ वहेवा लाग्या छे। લીઓ પર્સિકા એટલે કે એશિયાઈ સિંહનું સામ્રાજ્ય છે. સતત વરસી રહેલો વરસાદ થોડો વિરામ લે છે અને સવારના પ્રથમ સૂર્ય કિરણો ધોવાયેલા જંગલ પર પડી રહ્યા છે. આ સાથે જ ઘાસ પર જમા થયેલા વરસાદી ટીપાઓ ચળકી ઉઠે છે. આનંદ લેવા સિંહોનો પરિવાર
ધીના જંગલમાંથી બહાર આવી રહ્યો છે। આ પરિવારમાં 5 સિંહણો ભેગી મળીને કુલ 10 બચ્ચાઓને ઉછેરી રહી છે। લગભગ 3 વર્ષની ઉંમર સુધી આ બચ્ચાઓ પરિવાર સાથે રહેશે। સિંહોથી સુરક્ષિત રહેવા દીપડાઓ ઝાડ પર ચડવાની કુશળતા શીખી ગયા છે। એક મોરબાજ ખોરાક લીધા બાદ તડકામાં આરામ કરી રહ્યો છે। નિયમિત વરસાદથી ગીર જંગલની રમણીયતા અનેરી બની છે। વરસાદથી જંગલ ઠંડુ બની ગયું છે અને આથી જ શીત રુધિર ધરાવતા સરિસૃપો તડકામાં શરીર તાપી રહ્યા છે। આ અદ્ભુત જીવ પોતાની બંને આંખોને જુદી જુદી દિશામાં ફેરવી શકે છે, જે તેને આસપાસની પરિસ્થિતિનું નિરીક્ષણ કરવામાં મદદ કરે છે। કેમેલિયોને પોતાનો શિકાર શોધી લીધો છે અને તે શિકાર કરવા આગળ વધે છે। સાંજ ઢળવા પર છે અને હરણા ખોરાક લેવામાં વ્યસ્ત છે। દીપડાની હાજરીથી અજાણ હોવાથી તેઓ ખતરા તરફ આગળ વધી રહ્યા છે। દીપડા માટે આ ઉત્તમ મોકો છે। હરણનું બીજું એક ટોળું ભયનો સંકેત સૂચવે છે। સાબરનું ટોળું પણ દીપડાની વર્તણૂકથી ભયભીત છે। સાથી હરણના અવાજથી માદા ચિતલ તરત જ પોતાના ટોળા તરફ આગળ વધે છે। પરંતુ નર ચિતલ હજી તરસ્યું છે, આથી તે પાણી પીવાનું ચાલુ રાખે છે। આ નિર્ણય ભયજનક છે। દીપડો ઝડપથી આગળ વધે છે ને કોઈ જ બોલ કરતો નથી। પ્રાણીઓના અવાજ સાંભળીને એક સિંહ આવી ચડે છે। મહાકાય સિંહની હાજરીથી હવે દીપડાએ શિકારથી દૂર રહેવું પડશે। જંગલની બીજી તરફ સિંહાણોએ પણ એક શિકાર કર્યો છે અને હવે તે બચ્ચાઓને શિકાર તરફ લઈ જઈ રહી છે। સિંહના બચ્ચાઓ આજી જંગલના જીવનની તાલીમ મેળવી રહ્યા છે। દીપડો ઝાડ પર આરામ ફરમાવી રહ્યો છે। આજે ખોરાક ખાતા શીખી રહેલું આ બચ્ચું નજીકના ભવિષ્યમાં પોતાના વિસ્તારનો રાજા બની જશે। બચી ગયેલા શિકારમાંથી પોતાનો ભાગ મેળવવા માટે ગીધ અને શિયાળ રાહ જોઈ રહ્યા છે। નજીકના તળાવ પાસે એક મોટો સિંહ આરામ કરી રહ્યો છે। બચેલા શિકારમાંથી ખોરાક મેળવીને શિયાળ તરસ્યું થયું છે। શિયાળ કરતા સિંહનું વજન 15 ગણું હોય છે, આથી શિયાળ ભયભીત છે। વધુ ચિંતા આપતી એક સુગંધ દ્વારા શિયાળને અન્ય સિંહણની હાજરીનો ખ્યાલ આવે છે। પાણી પીવા માટે હવે તેણે હિંમત કરવી જ પડશે। અંતે સાવચેતીપૂર્વક તે પાણી તરફ આગળ વધે છે। ચોમાસું પસાર થઈ રહ્યું છે। ધીમાથી ભારે વરસાદ રૂપે સિંહના વિસ્તાર પર પાણી વરસ્યા કરે છે। છલકાઈ રહ્યો છે।
માછલી પકડનારા ઘણા પક્ષીઓ હવે પાણી ફરતે જોવા મળે છે। પાણીની સપાટી હેઠળ ગીર પોતાની અનેરી અને ઓછી જાણીતી જીવ સૃષ્ટિ સાચવી રહ્યું છે। અહીં વધી રહેલી માછલીઓ આવનારા સમયમાં વધુ પક્ષીઓને ખેંચી લાવશે। જળપ્લાવિત વિસ્તાર એક અત્યંત સંવેદનશીલ પરિસર તંત્ર છે, જેમાં ખાસ પ્રકારની જીવ સૃષ્ટિ જોવા મળે છે। ફરીથી આકાશ વાદળોથી ઘેરાઈ રહ્યું છે। આવનારા થોડા મહિનાઓ સુધી ગીર પર આવા અનેક વરસાદ વરસતા રહેશે। ગીર વિસ્તાર તેના પર્યાવરણ મારફતે આસપાસની ખેતીના વિકાસમાં મહત્વનું યોગદાન આપે છે। સૌરાષ્ટ્ર જેવા મધ્યમ સૂકા વિસ્તારમાં ગીર એક કુદરતની વિશાળ લીલી ચાદર છે। ગીર અભયારણ્ય અને રાષ્ટ્રીય ઉદ્યાન 1412 ચોરસ કિલોમીટરમાં ફેલાયેલું છે। આ વિસ્તાર 900થી વધુ પ્રકારની પ્રજાતિઓનું રહેઠાણ છે। વન વિભાગ અને સૌરાષ્ટ્રના લોકોના સહિયારા પ્રયાસ અને મહેનતને પરિણામે આજે છેલ્લા 50 વર્ષમાં સિંહોની સંખ્યા 500થી ઉપર પહોંચી છે। આજે સિંહો ગીર અભયારણ્ય અને રાષ્ટ્રીય ઉદ્યાનની બહારના વિસ્તારમાં પણ વસી રહ્યા છે। હાલમાં સિંહ 5 જિલ્લાઓના આશરે 20,000 ચોરસ કિલોમીટર જેટલા વિસ્તારમાં ફેલાયેલા છે। ભારતમાં વન્યજીવ સંરક્ષણના શ્રેષ્ઠ ઉદાહરણો પૈકીનું આ એક ઉત્તમ ઉદાહરણ છે। ગીર આજ રીતે ગુજરાત રાજ્યના વન્યજીવ વારસાને સાચવતું રહેશે। Okay, so this video's credit goes to Wildlife Division of Sasan Gir, Gujarat Forest Department, because it's very difficult to catch some video or some type of the sort in this video. This is a very, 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 very informative video, because of in this video basic to in detailed description of gir in this video. In this lecture we studied detail of the gir. हमने जो detail में study किया है, जो हमने video देखा है, उसमें जो देखा कि कितनी सारी birds की species है, कितने सारे animals है, कितने सारे predators है, और प्रेस प्रेडेटर रिलेशनशिप है, वो सब हमने वीडियो में देखा। दूसरी चीज, गिर में अगर एक बात है कि अगर हम नेचर को स्टडी करना चाहते हैं तो नेचर में रहना पड़ेगा। सो हम अब डिटेल में डिस्कस करेंगे और डिटेल में स्टडी करेंगे। तो गिर फॉरेस्ट द लार्ज कॉम्पैक्ट ट्रैक of the dry deciduous forest in the semi-arid western part of the India. It is the above the big five real predators. इसमें क्या कहते हैं कि गिर फॉरेस्ट है वो सेमी ड्राई डिसीडियस फॉरेस्ट है, मतलब कभी वो लीला मतलब हरा होता है और कभी तो सूखा होता है। ड्राई डिसीडियस सीजनल जहाँ पैटर्न दिखती है इस तरीके से, और वहाँ पे फाइव बिग प्रीडेटर्स और बिग
शिकारी एनिमल्स बोलते हैं वो रहते हैं, और वो फेमस है एशियाटिक लायंस है, और एशियाटिक लायन का नाम है पैंथेरा लियोपर्सिका। इट्स अ एंडेंजर एनिमल बिकॉज हमने गिर नेशनल पार्क क्यों बनाया, गवर्नमेंट ऑफ गुजरात और इंडिया ने गिर नेशनल पार्क क्यों बनाया, बिकॉज वहाँ पे जो पैंथेरा लियोपर्सिका स्पेसिफिक किया है यहाँ पर्सिका, हम अभी डिस्कस करेंगे उस मैटर में। तो पैंथेरा लियोपर्सिका जो स्पीसीज है वो एक टाइम पे 20 जितनी कम हो गई थी, 20, जब जूनागढ़ में नवाब का शासन था तब, उस टाइम पे, ठीक है, तब वो स्पीसीज का कंजर्वेशन जरूरी हुआ, और उसके बाद उसका कंजर्वेशन होते होते अभी उसकी जो मतलब स्पीसीज है वो अभी 600 टू 700 तक पहुंच गई है, मतलब उसका कंजर्वेशन के बाद उसका इफेक्ट आया है, ओके। इसलिए वहाँ पे गिर नेशनल पार्क भी फॉर्म हुआ, क्योंकि वहाँ पे लायन का कंजर्वेशन, जो पैंथेरा लियोपर्सिका है, पैंथेरा जीनस है, लियो स्पीसीज है, और पर्सिका है वो सब स्पीसीज है। बिकॉज हम यहाँ पे दो टाइप के लायन है गिर में, एक केसरी सिंह हम जिसको बोलते हैं वो है, और दूसरा है अफ्रीकन लायन, ठीक है। अफ्रीकन लायन का जो साइंटिफिक नेम है उसका नेम है पैंथेरा लियोलियो, और इंडियन जो लायन है गिर का जो फेमस लायन है उसका नाम है पैंथेरा लियोपर्सिका। इज अ एंडेंजर एनिमल स्पीसीज। द सेंचुरी इज इंटरनेशनली acclaimed फॉर successfully saving the precious species for the brink of extinction। यहाँ पे क्या कहना चाहते हैं कि जो गिर नेशनल पार्क भी है और सेंचुरी एरिया भी है, वहाँ पे जो ये है फेमस है क्योंकि ये जो स्पीसीज को सेव करने में अच्छी तरीके से रही है। इसलिए इट वॉज डिक्लेयर एज ए सेंचुरी इन 1965। कब सेंचुरी डिक्लेयर हुआ, तो 1965 को गिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो डिक्लेयर हुई। सबसिक्वेंटली आउट ऑफ द 1,153.42 स्क्वायर किलोमीटर एरिया ऑफ द सेंचुरी, यहाँ पे देखिए सेंचुरी का एरिया कितना है, 1,153.42 स्क्वायर किलोमीटर, ये खास याद रखे गया क्योंकि ये कभी भी वन मार्क्स में भी पूछा जाता है, ऑफ द सेंचुरी एरिया। एंड एरिया ऑफ द नेशनल पार्क 258.71 किलोमीटर स्क्वायर वाज डिक्लेयर्ड एज ए नेशनल पार्क, मतलब जहाँ पे सेंचुरी एरिया है उसके अंदर नेशनल पार्क आया है, ठीक है, और वो है वो कॉरिडोर जोन है। देन गिर फॉरेस्ट हैज ए टोपोग्राफी मेड अप ऑफ सक्सेसिव रिजिड आइसोलेटेड हिल्स। क्या कहना चाहते हैं यहाँ पे कि गिर का जो एरिया है, गिर जिस मतलब गिर का जो पैटर्न है वो एकदम से प्लान नहीं है, रिजिड है, मतलब कहीं पे हिल भी मिलेंगे, कहीं पे ग्राउंड भी मिलेगा, मतलब ग्रास वाला ग्राउंड, कहीं पे एकदम डीप फॉरेस्ट मिलेगा, ठीक है, इस तरीके का वहाँ पे जो मतलब पैटर्न है गिर का वो है, और वो यूनिक हैबिटेट फॉर द मैनी मैमल्स रेप्टाइल्स बर्ड एंड इंसेक्ट एंड ए रिच वैरायटी ऑफ द फ्लोरा। क्या कहना चाहते हैं कि जो ये यूनिक हैबिटेट है वो किसके लिए यूजफुल है, तो डिफरेंट टाइप ऑफ मैमल स्पीसीज, रेप्टाइल्स बर्ड्स एंड इंसेक्ट स्पीसीज एंड रिच वैरायटी ऑफ द अनदर। Overwhelming presence of the omnipotent big cat diverts the attention of the common man from the remarkable bird population that the sanctuary has. However, the birds of Gir sanctuary did attract the great ornithologist Dr. Salim Ali, who believed that had the
area would have been one of the most fascinating bird sanctuary of the country. वहाँ पे गिर में डॉक्टर सलीम अली है, वो ग्रेट ऑर्निथोलॉजिस्ट है, और ऑर्निथोलॉजिस्ट मीन्स जो बर्ड की स्टडी करते हैं उसको क्या बोला जाता है, ऑर्निथोलॉजिस्ट। और वहाँ पे एक इंडिया की सबसे अच्छी मतलब बर्ड सेंचुरी भी कहा जाता है। पीपल मोस्टली लिंक गिर विथ मालधारीज। मालधारीज मीन्स वन टाइप ऑफ कम्युनिटी आर स्टे देयर इन द गिर हु हैव सर्वाइव थ्रू द एज बाय हैविंग सिम्बायोटिक रिलेशनशिप विथ द लायन। व्हाई सिम्बायोटिक रिलेशनशिप? बिकॉज मालधारीज कम्युनिटी हैज द पेट एनिमल्स like buffaloes, cows, like this, okay? And then Maldari's community survive in the Gir and that's time, some feeding time or grazing time. So Maldari's, it's pet animal to in particular Gir area for grazing area, centuries area. That time, big predators like lion, Panthera leopardica or ascetic lion comes and eats prey to the buffaloes or cows. That's why Maldari is not harmful for the ascetic lion. And that's why we can share the symbiotic relationship, because the Maldari has the Maldari's pet animal has the get the grazing and some lions or big cats get the prey or get the food by pet animal. They are religious portal communities living in Gir. Their settlements are called Ness. वो जहाँ पे रहते हैं उसको क्या बोलते हैं, वो छोटा सा एक मतलब 6, 7, 8, 10, 11, 12 फैमिली का एक मतलब स्मॉल फैमिली मिलके कम्युनिटी बनाते हैं। वहाँ पे कम्युनिटी होता है और वो कम्युनिटीज को वहाँ पे जो होता है उसको नेस बोला जाता है। एट प्रेजेंट गिर फॉरेस्ट ऑफ गुजरात इज द ओनली प्लेस वेयर दिस रेयर ऑफ द लायन और दिस रेस ऑफ द लायन दैट इज एसेटिक लायन इज फाउंड इन द नेचुरल हैबिटेट। Unlike the other big cats, lion is tolerant of the presence of human being and it even lives near the human settlements. क्या बोला जाता है इस सेंटेंस में, क्या कहना चाहता है इस सेंटेंस के, other big cats like leopards and others, तो उसके कंपेरिजन में lion है वो human presence को उससे उसका खतरा नहीं है, जहाँ पे ह्यूमन होता है उससे उसका खतरा नहीं है और वो नियर बाय एरिया में सेटल होते हैं और रहते हैं। बट अगर यहाँ पे तेंदुए और लेपर्ड की बात किया जाए तो वो क्या करते हैं, जहाँ पे उसको ह्यूमन पॉपुलेशन दिखाई देती है वहाँ पे वो डायरेक्ट अटैक करते हैं। पर लाइन से इतना जो पीपल होता है वो नियर बाय विलेजेस पीपल उसको भी इतना डर नहीं। During the last century, in British rules, lion population touched an all-time low. 20 lions in 1913. British population जो थी यहाँ पे, British जब lion की population कितनी हो गई थी, 20. कौन से साल में, 1913. Because of the वो लोग poaching करते थे, उसके शौक के करते थे. ठीक है? That's why lion की population कम हो गई थी. The serious conservation efforts by the Nawab of Junagadh saved the species from the brink of extinction. यहाँ पे जो species गिर का जो famous lion था वो एक time पे extinction पे था, but Nawab ने उसको conservation start किया, उसका watching बंद किया, उसके बाद उसकी population increase हुई. The subsequent effort by the forest department has successfully brought the population to the presence of respectable status of 523
domestic animal. Right now is the data of the 2015, I think. But recently, lion population has 600 to 700 nearby. That's why it's a very good, very good for Gir people or for the Gujarat. Is the also increased the tourism also because of the some other state like Indian some other state or some foreigners can see the lion in the particular Gir area. We can visit the Gir, so our tourism also increases. That's why lion is the useful or lion is friend for Gir peoples or our friends. तो इस वीडियो में हमने नेशनल पार्क और सेंचुरी का भी डिस्कशन किया था. ओके, तो जो नेशनल पार्क है उसमें भी क्या क्या क्राइटेरिया आता है और सेंचुरी में भी क्या क्या क्राइटेरिया आता है वो भी हम थोड़ा सा डिस्कशन कर लें. तो नेशनल पार्क है वो एकदम से मतलब वहाँ पे एक भी टाइप का डिस्टर्बेंस होना चाहिए नहीं. विच टाइप ऑफ डिस्टर्बेंस, तो वहाँ पे जो टूरिज्म है वो भी जा नहीं सकते. सेकंड थिंग है अगर उसको फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की परमिशन है और साथ में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है तो एजुकेशन पर्पस से भी वहाँ जा सकते हैं, अदरवाइज वहाँ पे टूरिज्म एक्टिव नहीं हो सकता. सेकंड थिंग है जो सेंचुरी नेशनल पार्क की हम बात कर ले तो नेशनल पार्क में इसके अलावा मतलब वहाँ पे पीपल तो जा ही नहीं सकते. लोकल पीपल और कोई भी लोग हो वहाँ पे जा नहीं सकते. दूसरी चीज़ वहाँ पे हम लोग एनिमल को डिस्टर्ब नहीं कर सकते. जा नहीं सकते तो डिस्टर्ब करने की बात ही नहीं हुई, हम डिस्टर्ब तो कर ही नहीं सकते. सेकंड थिंग वहाँ पे जो प्लांट है ठीक है वो प्लांट और वहाँ पे जो ग्रास है उसको हम एनिमल और लाइवलीवुड के लिए यूज़ कर सकते हैं नहीं कर सकते, क्योंकि हम अगर यूज़ करना चाहेंगे तो फॉरेस्ट एक्ट के मुताबिक हम लोगों को सजा भी हो सकती है, क्योंकि वो एक रूल्स बना हुआ है, फॉरेस्ट एक्ट बना हुआ है, उसके अंडर में हम लोग वहाँ पे डिस्टर्बेंस क्रिएट कर सकते हैं नहीं कर सकते ठीक है. वहाँ पे डिस्टर्बेंस क्रिएट नहीं कर सकते हैं ठीक है. हमने ग्रेजिंग का बात किया तो ग्रेजिंग सेंचुरी एरिया में ग्रेजिंग हो सकता है ठीक है. सेंचुरी एरिया की बात करें तो हम सेंचुरी में हम बफेलो है जो मालदारीज कम्युनिटी गिर में रहती है वो लोग उसके जो एनिमल्स है पेट एनिमल्स है उसको ग्रेजिंग के लिए कहाँ ले जाएंगे, वो कहीं विलेज तो नहीं आएंगे. तो उसके लिए उन लोगों को सेंचुरी का पर्टिकुलर कोई ना कोई एरिया दिया हुआ है उसमें वो ग्रेजिंग करवा सकते हैं ठीक है. सेकेंड थिंग हम लोग अपना व्हीकल लेके नेशनल पार्क में नहीं जा सकते. अगर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के जो कोई भी पर्सन है उसके साथ रिलेटेड पर्सन है वो भी अपना व्हीकल लेके वहाँ एनिमल को डिस्टर्ब नहीं कर सकते. अगर व्हीकल जा सकता है तो ठीक है, अदरवाइज वो वहाँ व्हीकल लेके जा सकते हैं नहीं है. सेकंड थिंग हम बात करते हैं सेंचुरी, तो सेंचुरी में विजिटर्स है उसको हम वहाँ पे ले जा सकते हैं, सेम करवा सकते हैं फॉरेस्ट को पे करके ठीक है. गिर की बात किया जाए तो गिर में लाइक लाइन सफारी वहाँ पे सफारी होती है. सफारी में हम कार लेके मतलब उसका ट्रेल फिक्स किया हुआ होता है उसमें हम जा सकते हैं ठीक है. और वहाँ पे जो लाइन दिखते हैं उसको हम देख सकते हैं. नेशनल पार्क की बात किया जाए तो नेशनल पार्क में अगर कोई भी ट्री गिर गया है कि कुछ भी हो गया तो उसको एज इट इज डिग्रेड होने देना है, उसको वहाँ से हटाना नहीं है क्योंकि वहाँ डिस्टर्बेंस होगा ही नहीं. नेचुरल प्रॉपरली नेचुरल जो एनवायरनमेंट है वो वहाँ पे होगा ठीक है. उसकी वजह से वहाँ पे एनिमल को नेचुरल एनवायरनमेंट मिलेगा, उसको विदाउट डिस्टर्बेंस वो वहाँ सर्वाइव कर सकेंगे और वहाँ पे अगर सर्वाइव कर लिया तो उसकी पॉपुलेशन बढ़ेगी. डेट्स वाई नेशनल पार्क का है ठीक है. ओके, और सेंचुरी में तो विजिटर्स जा सकते हैं, कहीं नियर बाई जो विजिटर्स है कहीं आउट स्टेट से आए आउट कंट्री से आए तो विजिट कर सकते हैं, बट नेशनल पार्क में ऐसा नहीं होता. यस, स्टडी पर्पज से अगर आप जाएंगे तो जहाँ जो भी नेशनल पार्क है उस
नेक्स्ट लेक्चर में अब हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे वहाँ के फ्लोरा है कितने हैं, फोना कितने हैं, ओके, वहाँ का कंजर्वेशन वैल्यू, ठीक है, वहाँ पर किस तरीके से हम जा सकते हैं, ओके, कौन सी वैल्यू है वहाँ पर, एस्थेटिक वैल्यू है, ओके, इस टाइप ऑफ जिस तरीके से हम कंजर्वेशन कर सकते हैं वो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, ठीक है, और गिर नेशनल पार्क का डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है, ओके, थैंक यू, ओके, एंड दिस इज अ फुल फिगर ऑफ द पैंथेरा लियोपर्सी का, वी कैन सी द इन कॉल गुजराती इज कैसवाली